दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि प्लेन का रंग सफ़ेद क्यों होता है? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। प्लेन को गर्म होने से बचाता है सफ़ेद रंग। सफ़ेद रंग एक अच्छा रिफ्लेक्टर होता है। ये सूर्य की किरणों को 99% तक रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे प्लेन गर्म नहीं होता। पॉइंट नंबर 2, दूसरे रंगों की तुलना में सफ़ेद रंग की विजिबिलिटी ज़्यादा होती है। आसमान में सफ़ेद प्लेन को आसानी से देखा जा सकता है, जिसे एक्सीडेंट होने से बचा जा सकता है। पॉइंट नंबर 3, दूसरे कलर की तुलना में सफ़ेद रंग का वजन कम होता है, इसलिए जब प्लेन को सफ़ेद रंग से रंगा जाता है तो रंग के कलर से प्लेन का भार ज़्यादा नहीं होता। पॉइंट नंबर 4, सफ़ेद रंग जल्दी ख़राब नहीं होता धूप में, जिसके कारण प्लेन को बार बार पेंट करने से भी बचा जा सकता है।